हाँ तो पंडित जी प्लान भी आपका रेडी था प्रसाद के लिए। हाँ दोस्तों देखो एकदम कैसा है? पंडित जी खुद काम कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि लोगों को बोल रहे हैं तुम काम करो तुम काम करो। सभी लोग अपने हाथ बंटवा रहे हैं। ये देखिए टेंट पूरा तैयार कर दिया। जैसे कि आपको पता है कि खाना रवि डंडी निकाल दे इसमें से, बीच में से तीनों।